हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल स्मार्ट वर्क्स। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है ये काफ़ी यूजफुल होने वाला है। इसमें एक डोर बेल की हेल्प से सीरीज और पैरेलल टेस्ट लैंप बनाने जा रहे हैं और ये दोस्तों काफ़ी इजी और सिंपल है। तो दोस्तों, शुरू करने से पहले हम आपको बता देते हैं, जैसे कि हमने एक ये डोर बेल लिया हुआ है और एक हमने ये दूसरा स्विच लिया हुआ है। तो सबसे पहले जो है हम इन दोनों का ही कनेक्शन कर लेंगे। डोर बेल जो है हमारा लाइट वाला है, इसमें लाइट के वायर भी दिए हुए हैं दोस्तों। इसका कनेक्शन हम नहीं करेंगे, इसका यूज जो है हम नहीं करने वाले हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले क्या है, हम दोनों स्विचों को आपस में इनको कनेक्ट कर लेंगे। तो इसके लिए हमें एक वायर चाहिए होगा। तो जैसा आप देखेंगे कि मैंने कि रेड कलर का वायर लिया हुआ है। तो दोस्तों, वायर का एक सिरा जो है मैं डोर बेल के एक टर्मिनल के साथ में यहाँ पे फिक्स कर दूंगा। तो जैसा आप देखेंगे, डोर बेल का जो एक टर्मिनल है इसके साथ में हमने एक वायर का एक ही सिरा यहाँ पे फिक्स कर दिया है। और जो दूसरा सिरा है वायर का, ये हमारा जो दूसरा स्विच है इसके साथ में हम यहाँ पे इसको फिक्स कर देंगे। तो दोस्तों, आप देखेंगे इस तरह से हमने दोनों को आपस में कनेक्ट कर दिया है। अब दोस्तों, इसके लिए हमें एक सॉकेट चाहिए होगा। तो मैंने एक ये 5 पिन सॉकेट लिया हुआ है। आप 2 पिन सॉकेट भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब हमें इसका भी कनेक्शन करना है। तो हमें इसके लिए एक वायर और चाहिए होगा। तो मैंने एक ये ब्लू कलर का वायर लिया हुआ है। तो इसका कनेक्शन भी मैं कर लेता हूँ। जैसा आप देखेंगे, हमारा इसमें एक ये लैन होता है और एक ये न्यूट्रल होता है। तो जो हमारा ये एल वाला पॉइंट है, इसके साथ में मैं ब्लू वायर को कनेक्ट करूँगा। तो ब्लू वायर का एक सिरा मैं सॉकेट के लैन वाले पॉइंट के साथ में यहाँ पे कनेक्ट कर दे रहा हूँ। अब दोस्तों, जो हमारा सॉकेट से वायर आया हुआ है ब्लू कलर का, इसका जो हमारा ये दूसरा पॉइंट है वायर का, ये जो हमारा डोरबेल वाला स्विच है इसके साथ में हम यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देंगे। तो मैं इसको यहाँ पे भी अभी फिक्स कर दे रहा हूँ इस तरह से। तो आप जैसे दोस्तों देखेंगे, हमने इस तरह से ये कनेक्शन कर लिया है। अब दोस्तों, इसके लिए हमें एक बल्ब होल्डर चाहिए होगा। तो मैंने एक ये बल्ब होल्डर लिया हुआ है। तो जैसा आप देखेंगे, इसमें भी हमारे ये 2 टर्मिनल होते हैं। तो अब हम इसका कनेक्शन करने वाले हैं। तो इसके लिए भी हमें एक वायर लेना है। तो मैंने एक ये रेड कलर का वायर लिया हुआ है, जैसा आप देखेंगे। तो इसका कनेक्शन मैं भी करने वाला हूँ। तो दोस्तों, बल्ब होल्डर के एक टर्मिनल के साथ में हम इसको रेड वायर को यहाँ पे फिक्स कर देंगे। देखिए दोस्तों, वायर को हम इसके होल्डर के टॉप से इधर से निकाल लेंगे ताकि हमारा ये बंद भी हो जाए। तो दोस्तों, जो बल्ब होल्डर से हमारा वायर आया हुआ है, इसका कनेक्शन जो है हमें यहाँ सॉकेट के साथ में यहाँ पे करना है। जो हमारा सॉकेट का कनेक्शन हुआ है डोरबेल के स्विच के साथ में, तो हम इसको यहाँ पे फिक्स कर देंगे इस वायर को। तो इसको हम थोड़ा सा लूज कर लेते हैं और ये वायर भी हम यहीं पे फिक्स कर देते हैं अभी। दोस्तों, आप देखेंगे कि हमने बल्ब होल्डर का एक टर्मिनल के साथ में यहाँ पे कनेक्शन कर दिया है। अब दोस्तों, हमें एक दूसरा वायर और चाहिए होगा। तो मैं अभी एक दूसरा वायर और ले रहा हूँ। हमें जो है सॉकेट का कनेक्शन करना है इस स्विच के साथ में। वायर मैंने एक रेड कलर का ही ले लिया है सेम। तो इसका कनेक्शन मैं यहाँ पे कर ले रहा हूँ। अब दोस्तों, जो दूसरा सिरा वायर का, हमारा जो ये स्विच है, इसके दूसरे टर्मिनल के साथ में हम यहाँ पे कर देंगे। तो जल्दी से मैं इसको भी कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों, आप जैसे देखेंगे, हमने इस तरह से कनेक्शन कर लिया है। अब दोस्तों, हमें करना क्या है कि हमें अब इसमें मेन सप्लाई का कनेक्शन करना है। तो मेन सप्लाई का कनेक्शन करने के लिए हमें दोस्तों एक दूसरा वायर चाहिए होगा। तो मैं अभी एक दूसरा वायर ले लेता हूँ। दोस्तों, जैसा आप देखेंगे, हमने ये दूसरा वायर ले लिया है।
तो दोस्तों जो इसका एक सिरा है वो हम बल्ब होल्डर के साथ में कनेक्ट करेंगे और दूसरा वायर जो है हम यहाँ पे स्विच के साथ में कनेक्ट करेंगे। तो दोस्तों मैं जल्दी से इसका कनेक्शन कर दे रहा हूँ। तो जो हमारा ये रेड वाला वायर है वो मैं बल्ब होल्डर के साथ में यहाँ पे दूसरे टर्मिनल के साथ में यहाँ पे अभी फिक्स कर दूंगा। तो मैं इसको ओपन कर ले रहा हूँ और ये रेड वायर को मैं यहाँ से अंदर के साइड में निकाल लेता हूँ इसको, और जो बल्ब होल्डर है इसके साथ में हम यहाँ पे इसको फिक्स कर दे रहे हैं। तो दोस्तों देखेंगे बल्ब होल्डर का हमारा कनेक्शन जो है ये कंप्लीट हो गया है, मेन सप्लाई में जाएगा। इसको हम जो है जो हमारा ये स्विच है इसके दोनों में से किसी भी टर्मिनल के साथ में भी हम इसको कनेक्ट कर देंगे। तो मैं वायर को थोड़ा सा इसको लूज कर लेता हूँ इस तरह से। तो दोस्तों जो हमारा ये वाला वायर है ब्लू वाला, इसको मैं यहाँ पे नीचे की तरफ में यहाँ पे अभी फिक्स कर दे रहा हूँ। दोस्तों ये फिक्स हो गया है जैसा आप देखेंगे। अब दोस्तों हमें करना क्या है, जो हमारा ये मेन सप्लाई में कनेक्शन लगेगा इसके साथ में हम अभी एक प्लग टॉप को यहाँ पे फिक्स कर लेते हैं। तो मैं एक प्लग टॉप यहाँ पे ले रहा हूँ और इसका कनेक्शन मैं जो यहाँ पे कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों दोनों टर्मिनल के साथ में हम एक एक वायर को यहाँ पे फिक्स कर देंगे, हमारा मेन सप्लाई में जाएगा। तो दोस्तों जैसा आप देखेंगे इस तरह से हमारा एक कम्बिनेशन बनकर रेडी हो गया है। ये हमारा मेन सप्लाई वाला वायर है और इधर बल्ब होल्डर में चला गया एक वायर इसका, और फिर बल्ब होल्डर का कनेक्शन हमारा इस डोरबेल के स्विच के साथ हुआ है, यहाँ से फिर सॉकेट के साथ में हुआ है। सॉकेट का फिर दूसरा वायर नॉर्मल स्विच के साथ में आया और फिर यहाँ से हमारा कनेक्शन जो है डोरबेल के साथ में हुआ है, और वहीं से हमने स्विच के साथ में एक अपना मेन सप्लाई का वायर लिया है। तो दोस्तों अभी हम इसको चेक कर लेते हैं। तो चेक करने के लिए हम सबसे पहले इसको इस तरह से सीधा कर लेते हैं। दोस्तों देखिए इस तरह से हमने रख लिया है और मैं अभी इसका कनेक्शन लगा ले रहा हूँ इधर पावर सप्लाई में। तो दोस्तों जैसा आप देखेंगे इसमें बोर्ड में हमारी जो है ये पावर सप्लाई यहाँ पे आ रही है। तो इसको चेक करने के लिए हमें एक 100 वाट का बल्ब चाहिए होगा। तो मैं जो है इसमें कि 100 वाट का बल्ब भी अभी लगा दे रहा हूँ यहाँ पे। देखिए मैंने बल्ब यहाँ पे भी लगा दिया है। ये बाहर निकल गया हमारा, फिर से इसको एक बार मैं फिर से फिक्स कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों अभी हम इसको चेक कर लेते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे इसका कनेक्शन लगा रहा हूँ और हमारी इसमें पावर आ रही है। तो दोस्तों देखिए अभी हम जैसे ही डोर बेल के स्विच को ऑन करेंगे तो ये देखिए दोस्तों हमारा ये बल्ब डायरेक्ट जल रहा है, और अगर हम इसको ऑन करेंगे तो अभी नहीं जलेगा क्योंकि हमारा ये अभी सीरीज में आ गया है, और अभी जो हम इसको ये अभी हमारा जो है इसे डायरेक्ट है। तो दोस्तों सीरीज में चेक करने के लिए अभी हमें एक दूसरा बल्ब लेना है। तो ये देखिए मैंने एक ये दूसरा बल्ब होल्डर लिया हुआ है और अभी मैं इसको चेक कर रहा हूँ। तो इसके वायर जो है मैं यहाँ पे सॉकेट में लगा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों अभी ये हमारा इस तरह से सीरीज में काम कर रहा है, और अगर हम इसको प्रेस करेंगे तो ये हमारा डायरेक्ट हो जाएगा। और अभी दोस्तों इस तरह से ये हमारा ये यहाँ पे ये सीरीज में काम कर रहा है। तो दोस्तों इस तरह का कनेक्शन आप कर सकते हैं, ये बहुत ही ईजी है। और अगर आपको ये बल्ब डायरेक्ट जलाना है तो आपको कोई अलग से बल्ब होल्डर का कनेक्शन करने की ज़रूरत नहीं है, आप जो है इसको डायरेक्ट भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो जो है हम यहीं पे फिनिश करेंगे। आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और हमारे चैनल को
सब्सक्राइब करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।